सो गाइस आज हम लोग कंपेयर करने वाले हैं मीवी रोम 2 वर्सेस मीवी मूनस्टोन। अब यहाँ पे जो मीवी रोम है ये नया नया निकला, आपको पता है। यहाँ पे जो मीवी का मूनस्टोन है ये पुराना है, लेकिन इसमें 5 वॉट का स्पीकर है, लेकिन लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के साथ आता है। एंड यहाँ पे आपको मीवी मूनस्टोन में आपको 10 वॉट का स्पीकर है, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा पुराना है। तो यहाँ पे मैं बताऊंगा कि इस अभी के टाइम में ये आपको 999 पे मिलता है जो मीवी का रोम 2 है। यहाँ पे मीवी मूनस्टोन आपको अप्रॉक्स 1500 में मिल जाता है। तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कौन सा वैल्यू फॉर मनी है एंड किस में आवाज अभी ज्यादा आपको देखने को मिलेगा। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर कर लेना। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को क्लिक कर लेना। इस वीडियो को छोटा सा लाइक करना और यहाँ पे शेयर करो आप अपने दोस्त लोगों के साथ, और अगर अच्छा लगता है तो लाइक जरूर कर देना। मीवी रोम 2 वर्सेस बोट स्टोन 230 के ऊपर भी मैंने वीडियो बनाया, तो उसको भी आप जाके चेकआउट कर सकते हो। सिंपल सा बॉक्स देखने को मिलेगा, यहाँ पे कुछ हाईलाइट है, स्पेक्स वगैरह, एंड यहाँ पे पुश द लिमिट है। एंड एक चीज अच्छा है मीवी रोम 2 का कि ये पूरा का पूरा इंडिया में बना है, तो ये चीज बहुत ज्यादा क्रेजी बना। और यहाँ पे काफी सारे स्पेक्स हाईलाइट है, तो ये आप चेकआउट कर सकते हो। यहीं अगर हम लोग बात करें मूनस्टोन का, अगर बॉक्स का बात करें तो यहाँ पे देखते हो सिंपल सा बॉक्स है, पीछे में कुछ हाईलाइट्स एंड ऑल है। और अगर बिल्ड क्वालिटी का बात करूँ तो वो ज्यादा आपको बेटर मिलेगा। कुछ हाईलाइट का बात कर लेते हैं। ये आपको 999 के प्राइसिंग पे मिलेगा, इसका आपको 1500 का प्राइसिंग पे मिल जाएगा। इसमें आपको 5 वॉट का स्पीकर है, इसमें आपका 10 वॉट का स्पीकर है, इसमें आपको ब्लूटूथ 5 मिलता है, इसमें भी आपको ब्लूटूथ 5 मिलता है। ये आपका IPX7 है एंड ये आपको IPX5 पे आता है, तो ये फुल वाटर प्रूफ है एंड ये सिर्फ स्प्लैश प्रूफ है। मीवी रोम 2 का सबसे बड़ा हाईलाइट है इसका बैटरी बैकअप, जो कि एक सिंगल चार्ज में 24 आवर का आपको क्लेम करता है कंपनी। बट एक चीज मैं बता देता हूं, एट द मिड वॉल्यूम 50% वॉल्यूम पे आपको 24 आवर मिलेगा। इसका मतलब अगर आप फुल वॉल्यूम करके अगर प्ले करते हो तो 11 से 12 घंटा आपको मिलेगा। मीवी मूनस्टोन में आपको 1500 mAh का बैटरी मिलता है, चार्जिंग टाइम 2 घंटा से 3 घंटा में फुल चार्ज हो जाता है। यहाँ पे 6 आवर आपको प्ले बैक टाइम मिलेगा इन सिंगल चार्ज, बट 70% वॉल्यूम पे। एंड ये 10 वॉट का स्पीकर भी है, तो ये भी आपको ध्यान रखना होगा, इसलिए इसमें कम मिल रहा है। और दोनों में आपको इनबिल्ट माइक मिलेगा एंड 1 ईयर का वारंटी दोनों पे ही है। अब मैं 2 गानों को प्ले करने वाला हूँ। सबसे पहला रहेगा वो रहेगा कोई भी नॉर्मल सॉन्ग होगा, दूसरा होगा बेस बूस्टेड। तो उससे आपको आइडिया लग जाएगा कि बेस वगैरह मामला में कौन सा तगड़ा है और मेरा क्या ओपिनियन है, मुझे कौन सा पसंद आ रहा है। उसके लिए वीडियो को एंड तक जरूर देख लेना। बेस बूस्टेड प्ले करते हैं रोम 2 में। DJ sound check. सो अब हम लोग प्ले करते हैं इस वाले में एंड चेक करते हैं बेस किसका सबसे बेहतर है। DJ sound check. सो सेम बीट वाला ट्रैक अब हम लोग मीवी मूनस्टोन में प्ले करते हैं। सो गाइस लेट मी नो इन कमेंट सेक्शन कि आपको किसका म्यूजिक एंड किसका बेस अच्छा लगा। अब मैं बताता हूँ मेरा चॉइस कौन सा, या फिर अगर मुझे लेना होता दोनों में से तो मैं कौन सा लेता। सो यहाँ पे एज अ प्राइस रेंज ये 999 के अंदर मिल जाता है, ये आपको 1500 में मिल जाता है। ये नया है, ये पुराना है, ये 5 वॉट का है, ये 10 वॉट का है। लेकिन यहाँ पे जो क्लियर विनर है साउंड एंड बेस के मामले में दोनों ही, वो है मीवी मूनस्टोन। भाई क्या ही लाउड है एंड क्या ही आपको बेस मिलता है। और इसमें आपको 2 इंच का बेस का ड्राइव मिलता है, इसमें भी बेस है, लेकिन एज कॉम्पेयर टू मीवी मूनस्टोन इसमें ज़्यादा बेस है।
तो यार अगर आपको परचेस करना है बेस के मामले में तो ये कर सकते हो। अगर आपका बजट बहुत ज़्यादा ही टाइट है तो आप ये वाला भी परचेस कर सकते हो, या फिर मैंने ये दोनों का भी कंपेयर बनाया, ये दोनों ही 1000 का रेंज में, उस वीडियो को जाकर चेकआउट कर सकते हो। सो अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा तो इस वीडियो को छोटा सा लाइक करते हुए जाना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब, नोटिफिकेशन बेल को क्लिक कर लेना, कमेंट करके बताना कि आपको कौन सा बेस्ट पार्ट लगा या फिर जो स्पीकर आपको पसंद आता ये भी आप बता सकते हो। और मुझे फॉलो कर लेना इंस्टाग्राम पे। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। जय हिंद, वंदे मातरम।